आप देख रहे हो उनके मोटर बॉडी रिपेयर भाई। ये टाटा एस गोल्ड की, ये थोड़ा टाइट है, अभी सेट हो जाएगा और ढीला करेगा फिर बजेगा डाला। भाई वाली आती है तो निकल ही नहीं रहा। निकल जाएगा, अभी रुक जाओ। हटो भैया देख लो। आप देख रहे हो टाटा एस क्रीम कलर का, बहुत ही शानदार काम हुआ है इसमें। एमके मोटर बॉडी रिपेयर राजस्थान वाले, अलग ही क्वालिटी है। देख रहे हो आप हेडर क्या कनेक्शन नहीं हुए, बोल्ट रह गए। बोल्टों में कसवा रहा हूँ अभी, कनेक्शन कैसे होंगे? कनेक्शन सॉकेट लग जाएंगे अभी। वीडियो बाद में बना लेते।